क्या आप एक भारी कैपेसिटी और पावरफुल परफॉर्मेंस वाली वॉशिंग मशीन की तलाश में हैं? आज हम OG Star 10.5 kg सेमी ऑटोमेटिक मशीन के बारे में बात करेंगे। ये शानदार गैजेट आपके बड़े परिवार की लॉन्ड्री की सभी जरूरतों को बेहद आसानी और तेजी से पूरा करता है। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। लार्ज कैपेसिटी एंड पावरफुल मोटर परफॉर्मेंस। ये मशीन 10.5 kg की भारी कैपेसिटी के साथ आती है, जो बड़े परिवारों के लिए एकदम परफेक्ट है। इसका आकार इसे घर में आसानी से फिट होने में मदद करता है। इसके अंदर 1400 RPM की हाई स्पीड वाली हैवी ड्यूटी मोटर दी गई है। ये पावरफुल मोटर कपड़ों को तेजी से घुमाती है और उन्हें बहुत जल्दी सुखाने में मदद करती है, जिससे आपका समय और मेहनत दोनों बचते हैं और बेहतरीन एफिशिएंसी मिलती है। बिल्ट इन डिटर्जेंट बॉक्स एंड डबल वाटरफॉल। बेहतरीन धुलाई के लिए इसमें एक बिल्ट इन डिटर्जेंट बॉक्स दिया गया है, जो डिटर्जेंट को पानी में समान रूप से घोलकर कपड़ों के रेशों तक गहराई से पहुंचाता है। इसके साथ ही इसमें एडवांस्ड डबल वाटरफॉल टेक्नोलॉजी का उपयोग किया गया है। ये फीचर पानी का एक समान और लगातार बहाव सुनिश्चित करता है, जिससे कपड़ों की पूरी तरह से सोकिंग और थोरो क्लीनिंग होती है और आपको एकदम साफ कपड़े मिलते हैं। 3D रोलर्स एक्शन एंड स्पॉटलेस कॉलर स्क्रबर। कपड़ों की हर तरफ से सफाई के लिए इसमें 3D रोलर्स दिए गए हैं। ये रोलर्स पानी को 360 डिग्री एंगल में घुमाते हैं, जिससे पानी का बहाव कपड़ों के हर कोने तक पहुंचता है। इसके अलावा इसमें एक खास कॉलर स्क्रबर भी मौजूद है। ये स्क्रबर आपकी शर्ट्स के कफ्स और कॉलर्स पर जमी जिद्दी धूल और दागों को आसानी से रगड़कर निकाल देता है, जिससे कपड़ों को एकदम स्पॉटलेस वॉश मिलता है। एनहांस्ड सेफ्टी गार्ड एंड ड्यूरेबल ABS बिल्ड। सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इस उपकरण में एक बेहतरीन सेफ्टी गार्ड और सेफ्टी स्विच दिया गया है, जो वॉशिंग प्रोसेस के दौरान एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन प्रदान करता है। पूरी मशीन को हाईली ड्यूरेबल ABS मटेरियल से बनाया गया है, जो इसे मजबूती देता है और इसे रस्ट फ्री रखता है। ये हैवी ड्यूटी बिल्ड क्वालिटी और सेफ्टी फीचर्स का शानदार कॉम्बिनेशन इस मशीन को सालों साल बिना किसी तकलीफ के बेहतरीन परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार करता है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।